नमस्ते दोस्तों, आज हम सर्दियों में खाए जाने वाले खास लड्डू मेथी नारियल के लड्डू बनाएंगे। ये लड्डू ठंड में होने वाले दर्द एवं सर्दी खांसी में बहुत फायदेमंद होते हैं। ये लड्डू बच्चे बड़े और बुजुर्ग सभी को काफी फायदा करता है। ठंड के दिन में लड्डू बनाकर रख लीजिए, ये खराब नहीं होता है और रोज एक लड्डू खाइए। आप इसे 2 महीना तक स्टोर कर सकते हैं। तो आप ये लड्डू बनाइए, खाइए और अपने बच्चों को खिलाइए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा।